यो सॉल्ट डाला, जीरा पाला, मिर्ची की लाली मजेदार माला, कश्मीरी टच, चिकन का क्लच, मसाला का ब्लास्ट, टेस्ट का रश, पस्ते लगाया, कर्ड से सजाया, ऑयल का मैजिक, ग्लास से बनाया, मिक्स करा ढंग से, प्यार से रंग से, चिकन को डुबोया हुंगामा के संग से, फ्रिज में बंद, ठंडा चिल, फ्लेवर का बिल्ड, पेशेंस का थ्रिल, हाफ आवर बाद ट्रे में सेट, ग्रिल माइक्रो, दोनों का बैटन, मिनट का सिजल, तेल का ड्रिजल, जूसी का पजल, टंगी का हसल, फ्लिप करते जाओ, तेल लगाते जाओ, फ्लेवर का रिवर अंदर तक ले जाओ, 5 और मिनट फिर रेडी ये बीट, टंगड़ी मिलेगी जूसी स्पाइसी ट्रीट, जीरो वीरो का स्वैग है फुल ऑन, घर में बन गया चिकन का डॉन।